شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ سیرت کی یہ مجلسیں ہمارے ساتھ ہیں, بہت بہت مبارک مجلسیں ہیں. ہم اپنے باپ دادا کا ذکر کرتے ہیں تو بڑا مزہ لے کے ذکر کرتے ہیں, بڑے فخر کے ساتھ بولتے ہیں. یہ فخر کائنات تاجدار مدینہ شافع محشر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ہے, جن پر آپ ایک مرتبہ سلام پڑھیں گے تو اللہ 10 مرتبہ رحمتیں نازل کرے گا. کتنے؟ آپ ایک مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم بولیں گے تو اللہ کی 10 رحمتیں آپ پر نازل ہوں گی. تو جب بھی اللہ کے نبی کا نام سنیں ہم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضرور پڑھیں. تو کل ہماری بات چل رہی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طائف گئے, لیکن طائف والوں نے آپ پر پتھروں کی بوچھاڑ کر دی. طائف والے شکیب ایفان ہاف کر دیجئے. طائف والوں نے آپ کی بات نہیں مانی بلکہ اوباشوں کو آپ کے پیچھے لگا دیا, جنہوں نے آپ پر پتھر برسائے, آپ کو بڑی تکلیف دی. اور جیسے آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایڑیاں خون میں نہا گئیں, جوتوں میں خون جم گیا, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک انگور کے بیل کے نیچے سایہ تھا تو وہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک باغ میں پہنچ کر آرام کیے, اور وہاں کے لوگوں نے, وہاں جو نوکر تھا کیا نام تھا اس کا, عداس, تو اس نے خدمت کیا اور انہوں نے انگور کا یہ خوشہ پیش کیا, اور وہاں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی مشقت کے ساتھ دو غم لیے ہوئے, ایک دل کا غم کہ یہ لوگ اسلام نہیں لائے, اور دوسرا جسم کا زخم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آنے لگے تو جبریل امین فرشتے کے ساتھ پہنچے, جو آج پہاڑوں کا فرشتہ تھا. اللہ کے نبی اگر آپ اجازت دیں تو ہم ان کو پہاڑوں کے بیچ میں پیس دیں, لیکن نبی رحمت نے کہا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. ہو سکتا ہے کہ یہ لوگ ایمان نہیں لائیں لیکن ان کی نسل سے ایسے لوگ نکلے جو ایمان لائیں. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وادی نخلا میں پہنچے تو اللہ نے جنوں کی ایک جماعت کو بھیجا. قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم نہیں ہوا, فجر کی نماز ہو رہی تھی, جنوں نے قرآن سنا, اللہ نے وحی کے ذریعے بتلایا کہ ہم نے آپ کی طرف جنوں کی ایک جماعت بھیجی, وہ سارے مسلمان ہو گئے. اب مسئلہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ مکے میں کیسے داخل ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ سے کہا کہ چلو مکہ چلتے ہیں. زید بن حارثہ نے کہا کہ اللہ کے نبی مکہ کیسے جائیں گے, مکے میں ہم کیسے داخل ہوں گے, مکے والوں نے تو ہمیں نکالا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف لوگوں کو پیغام بھیجا کہ مجھے پروٹیکشن دو, میری ذمہ داری لے لو. اللہ تعالیٰ پر, اللہ کے ذمے پہ یقین تھا, اللہ کے نبی تھے صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن دنیاوی لحاظ سے کسی کی امان ضروری تھی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اخنس بن شرائق اس کو پیغام بھیجا, اس نے انکار کر دیا. اسی طرح سہیل بن عمر اس کے پاس پیغام بھیجا, اس نے بھی انکار کر دیا. ایک تیسرا آدمی تھا مطعم بن عدی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے پاس پیغام بھیجا کہ میں مکے میں داخل ہونا چاہتا ہوں. مطعم نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ تم سب اپنا ہتھیار پہن لو. وہ زمانے کا ہتھیار کیا تھا, جنگ کا لباس, تلوار سارے پہن لو. تو سارے بیٹے ہتھیار پہن کر اپنے لوگوں کو بلایا, اور کعبۃ اللہ کے اطراف اس کے بیٹے, اس کے قوم کے لوگ جمع ہو گئے. یہ کون تھے؟ مطعم بن
आदि, कौन थे वो? मुतइम बिन आदि। सारे लोग जमा हो गए। उसके बाद मुतइम ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगाम भेजा कि अब आप मक्के में आ जाएं, मक्के में आ जाएं। आपके पैगाम मुतइम का मैसेज आने के बाद, पैगाम मिलने के बाद, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैद बिन हारिथा रजी अल्लाह अन्हु के साथ मक्के में दाखिल हुए और सीधे घर में नहीं, सीधे काबतुल्ला में गए और मुतइम बिन आदि अपनी सवारी पर खड़े होकर ऐलान किया, कुरैश के लोगों, मैंने मोहम्मद को पनाह दे दी है, अब मोहम्मद मेरे पनाह में है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब उसे कोई नहीं छेड़ेगा, अल्लाह के नबी को कोई नहीं छेड़ेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबतुल्लाह में दाखिल हुए, हजरे असवद को चूमा। बहुत दिन हो गए थे ना, बहुत दिन हो गए थे, कई दिन अल्लाह के नबी ताइफ को जाने में लगे, ताइफ में 10-11 दिन वहां रह गए और वापसी में कई दिन लगे, 60 माइल दूर का फासला था, चलकर गए थे, चलकर आए थे, काफी दिक्कत थी, लंबा सफर था। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबतुल्ला में गए हैं, हजरे असवद को बोसा दिया और फिर 2 रकात नमाज पढ़ी, फिर घर को पलट आए। और जब तक अल्लाह के नबी सल्लम घर में दाखिल नहीं हुए, मुतइम बिन आदि अपने बेटों के साथ अल्लाह के नबी की हिफाजत करता रहा। देखा आपने, हमेशा इस बात को याद रखें, अल्लाह आपसे कोई खिदमत लेता है तो ये अल्लाह का करम है, तुम्हारी बड़ाई क्या भी नहीं, आप इस लायक नहीं है कि आप फख्र करें मैं इतना बड़ा आदमी, मैं ऐसा आदमी नहीं, अल्लाह का करम है। अल्लाह को अगर काम लेना है तो काफिर से भी काम ले लेता है। नबी की हिफाजत का काम अल्लाह ने किससे लिया? एक काफिर से लिया, मुतइम बिन आदि से लिया। तो अल्लाह ताला हमसे कोई काम लेता है तो ये अल्लाह का करम है, हमारी बड़ाई कुछ नहीं। अगर मुझसे नहीं लेगा तो किसी और से लेगा, अल्लाह किसी का मोहताज नहीं, अल्लाह किसी का मोहताज नहीं है। अब ये सारा काम अबू जहल देख रहा था, अबू जहल के पेट में मरोड़ होता था जब ये सारी चीजों को देखता था। तो अबू जहल ने कहा, मुतइम तुमने मोहम्मद को पनाह दी है या मोहम्मद के फॉलोअर बन गए हो, पैरोकार बन गए हो, तुम भी मुसलमान हो गए हो? तो मुतइम ने जवाब दिया कि नहीं, मैंने सिर्फ पनाह दी है, मैं मुसलमान नहीं हुआ। तो अबू जहल ने कहा, जिसे तुमने पनाह दी उसे हमने भी पनाह दी। तो उसे खामोश रहने के अलावा कोई इशारा नहीं था, अगर कुछ भी गड़बड़ करता तो सर गायब हो जाता था। मुतइम बिन आदि के बच्चे हथियार के साथ थे, परेशान था, सिवाय सर झुकाने के कुछ काम नहीं था। इसीलिए बोलते हैं लोग ऐसे होते हैं, मौका मिले तो बाल पकड़ लेते हैं, नहीं मिले तो पैर पकड़ लेते हैं, लोगों की पॉलिसी है। तो कहते हैं अबू जहल ने वही पॉलिसी अख्तियार की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी का एहसान नहीं लेते थे, अगर किसी का एहसान लेते थे तो वो एहसान चुकाते थे, उस एहसान का बदला दे देते थे। मुतइम बिन आदि ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो कुछ किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे भूला नहीं। एक जमाने के बाद जंगे बद्र हुई, बहुत सारे मक्के के लोग और कैद होकर आए, तो मुतइम बिन आदि के जो बेटा थे जुबैर, जुबैर बिन मुतइम, उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ सिफारिश की कैदियों के बारे में, वार प्रिजनर्स जो होते हैं उनके बारे में सिफारिश की, अल्लाह के नबी ये सब हमारे खानदान के लोग हैं इनको छोड़ दीजिए। मुतइम बिन आदि के बेटे, असल एहसान करने वाले मुतइम बिन आदि थे, मुतइम बिन आदि के बेटे जुबैर बिन मुतइम ने जब सिफारिश की तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लौ कानल मुतइम बिन आदि हय्यन, यानी जंगे बद्र जब हुई मुतइम बिन आदि वफात पा चुके थे, चले गए थे अल्लाह के पास, इंतकाल हो चुका था, उनके बेटे बाकी थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि आज के दिन अगर तुम्हारे अब्बा जिंदा होते, इन
लोगों के बारे में जो बदबूदार लोग, अल्लाह के नबी ने वो जो काफिर मुश्रिकीन कैदी थे उनके बारे में कहा, इन बदबूदार लोगों के बारे में सिफारिश करते तो मैं उनकी खातिर सब कुछ छोड़ देता, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुबैर बिन मुतइम के बेटे की जो उनकी सिफारिश को माना, तो मालूम यह होता है कि हमेशा लोगों के एहसान लेते ही नहीं रहना चाहिए, हमको भी क्या करना चाहिए, दूसरों को उसका बदला भी। बहुत सारे हैं हमेशा दावत खाने के चक्कर में रहते हैं, कभी दावत क्या करना, खिलाना भी, चाय पीना और पिलाना भी, हम सिर्फ पीते रहे बोला कि अच्छी बात नहीं, कभी आप खाइए, कभी दूसरों को भी खिलाने की भी कोशिश कीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी से कोई एहसान लिया तो उस एहसान का बदला चुकाया सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। यहां तक सारी बात खत्म हो गई। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब मक्का पहुंचे हैं एक नए जोश के साथ, नए वलवले और जज्बे के साथ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबाइल को, मुख्तलिफ कबीलों को, इंडिविजुअल लोगों को अल्लाह के नबी ने दावत देना शुरू किया। देखा आपने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने नशीत, इतने चाक और चौबन हैं, कभी आपकी दावत में कोई कमी नहीं आई, कोई कमजोरी नहीं आई, हमेशा हर सीजन में हर जमीन पर अल्लाह के नबी दावा करते रहे, लोगों को बुलाते रहे। यही बात हम आपसे कहते हैं, हम आपसे कहते हैं हमारे आसपास जितने लोग हैं उनको हम इस्लाम के बारे में बताएं, उनको हम किताबों की शक्ल में, दावा की शक्ल में इस्लाम का तारुफ कराएं, इस्लाम क्या है, नबी की सीरत क्या है, आखिरत पर ईमान क्या है, कियामत क्या है, कुरान के कौन सी किताब है, सारी चीज़ों के बारे में बताना हमारी जिम्मेदारी है। अल्लाह के नबी का तरीक़ा हमको यही बताता है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िलक़ादा के महीने में नबी बनाए जाने के 10 साल के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से ताइफ से मक्का आए थे, और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावा करना शुरू कर दिया, और हज का जमाना भी करीब आया था, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे गनीमत जाना। हज के जमाने में बहुत सारे कबीले आ जाते थे, सारे कबीलों से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिलते थे। बहुत सारे कबीलों का इन्होंने यहां जिक्र किया है। जब भी इसमें कुछ कबीले थे जिनका नाम यहां शेख ने लिखा है, ये कबीला था बनू कल्ब। कल्ब के माने क्या, क्या बोला, कुछ डॉग, माशाल्लाह, चलो बच्चा बोले हम मान लेते, आपने कहा तो चलो हमने मान लिया। कल्ब के माने क्या है, डॉग, कुत्ता, आज़कुमुल्लाह, कुत्ता। बनू, बनू के माने बेटे, क्योंकि वो कबीले का नाम ही क्या था, बनू कल्ब। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो ट्राइब के पास गए, और उसकी एक शाख, वो कई उसके उस ट्राइब के कई शाखें थी, बंश थे, उसमें एक शाख का नाम था बनू अब्दुल्लाह। क्या प्यारा नाम है, देखो कबीले का नाम बनू कल्ब, लेकिन कबीले की एक शाख का नाम आके बनू अब्दुल्लाह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पास गए, देखो बात करने का अंदाज देखो नबी का कैसा है। गए, उन्हें अल्लाह की तरफ बुलाया, बोला कि ये बुतों की इबादत छोड़ो, एक अल्लाह की इबादत की तरफ आओ, और अपने बारे में बताया कि मैं अल्लाह का रसूल हूं, मुझ पर ईमान लाओ, और साथ साथ कहा, बातों बातों में ये भी फरमाया कि बनू अब्दुल्लाह, ऐ अब्दुल्लाह के कबीले के लोगों, तुम्हारे दादा का कितना अच्छा नाम है, क्या अच्छा नाम, वो अब्दुल्लाह, बनू अब्दुल्लाह ना, तुम्हारे दादा का कितना अच्छा नाम है, कबीले का नाम नहीं बोले, कबीले का नाम बनू किलाब, लेकिन दादा का नाम क्या, बनू अब्दुल्लाह। जब भी किसी के पास हम जाते हैं, जाते ही पहले अपने मतलब पे नहीं आए, पहले उनकी क्या करें, थोड़ा तारीफ करें, अगर कोई अच्छा काम करते हैं तो अच्छे काम की तारीफ करें, उनके नाम की तारीफ करें, उनके अखलाक की तारीफ करें, उनके एक्टिविटीज की तारीफ करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह ने तुम्हारे परदादा का कितना अच्छा नाम रखा है, लेकिन इतना तारीफ करने के बावजूद भी उस कबीले के हक में इस्लाम नहीं था तो उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया। ये कबीले थे बनू किलाब, कबीले का नाम क्या था, कल्ब के माने कुत्ता, उसका प्लूरल क्या था, किलाब,
खिलाब, कल्प खिलाब, सिंगलर प्लूरल, कल्प के माने कुत्ता, खिलाब फ्याल के वजन पर कुत्ते। हाँ, तो बहरहाल अल्लाह ताला ने कुरान में भी उसका जिक्र किया है, इन्ना असहाबल कहफी वर्रकीमी कानू मिन आयातिना आजबा, उनके साथ ये कुत्ता भी था। हाँ, लेकिन कुत्ता हमारे पास नजिस आयन है, नजिस आयन है, और कुत्ता को पालना फैशन नहीं, कुत्ता पालना हमारे पास फैशन नहीं है। एक जरूरत के लिए आदमी कुत्ता पाल सकता है, खेती की हिफाजत के लिए या किसी और के लिए। कुत्ता जो पालेगा रोजाना, उसके अजर में एक एक खीरात कम होता जाएगा। लोग अपने बच्चों से उतना प्यार नहीं करते जिस गोद में बिठा के फख्र करते हैं। हाँ, तो एक साहब ने मुझे बताया कि बहुत सारे ऐसे मुसलमान भी यहाँ हैं जो अपने कुत्ते पर माहाना 5 लाख रुपए तक खर्च करते हैं। किस पर? ऐसे लोगों से हम कहेंगे, अरे हमको दे देंगे तो हम एक 5 दाई रख लेंगे, अल्लाह की तरफ बुलाने वाले दाइयों की तनख्वाह हम दे देंगे। जो आदमी कुत्ते पर जो खर्च करता, ऐसे हैं, ऐसे हैं, ऐसे भी लोग हैं। अल्लाह ताला इनको तौफीक दे। कहते हैं एक दूसरा कबीला जो था बनु हनीफा, ये क्या था? बनु हनीफा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके डेरे पर तशरीफ ले गए, उन्हें अल्लाह की तरफ बुलाया और उनको आप पर पेश, अपने आप को उन पर पेश किया कि मैं अल्लाह का रसूल हूं। लेकिन कहते हैं उन जैसा बुरा जवाब अरबों में से किसी ने भी नहीं दिया, तो ये कबीला भी मुसलमान नहीं हुआ, इसने बहुत बुरा जवाब दिया। ये थे बनु हनीफा, बनु किलाब, बनु हनीफा। और एक कबीला था ये आमिर बिन सासा, ये कबीला था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास गए और उनको दावा किया और कहा कि मैं अल्लाह का रसूल हूं। जवाब में उनके एक आदमी जिसका नाम था बुहैरा बिन फरास, उसने कहा अल्लाह की कसम अगर मैं कुरैश के इस जवान को अपने साथ ले लूं तो इसके जरिए से पूरे अरब को खा जाऊंगा। उसने कहा कि मोहम्मद सल्लम इतने नशीत हैं, अगर इनकी बात कुरैश मान लेते तो अच्छा होता। फिर उसने कहा एक बात, उसने कहा चलो हम मान लेते हैं कि आप अल्लाह के रसूल हैं, अगर अगर हम आपके दीन पर बैत कर लें, अल्लाह आपके अपोजिशन में जितने लोग हैं सब पर आपको गलबा दे दे, आप ताकत में आ जाएं, तो आपके बाद क्या हम बड़े बनेंगे? कैसे सवाल उसने किया। आप जब तक हैं आप बड़े रहेंगे, सरदार रहेंगे, आपके जाने के बाद ये सरदारी किसे मिलना चाहिए? हमारे कबीले को मिलना चाहिए, आमिर बिन सासा। ऐसा लोग बोलते हैं मुझे क्या फायदा भाई, मैं साथ देता हूं मुझे क्या मिलता, ऐसा लोग बोलते हैं। तो वही उन्होंने कहा, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका जवाब दिया सारी जमीन अल्लाह ताला के हाथ में है, सारी सरदारी अल्लाह के हाथ में है, वो जहां चाहे रखेगा। मैं गारंटी नहीं दे सकता कि मेरे बाद तुम्हें बड़े बनेंगे, अल्लाह पता नहीं किसे बड़ा बना दे, मैं कोई गारंटी नहीं दे सकता। तो उस पर उस शख्स ने कहा अच्छी बात है जी, आपकी हिफाजत में तो हमारा सीना अहले अरब के निशाने पर रहे, और जब अल्लाह आपको गलबा अता करे तो कोई और सरदार बन जाए, हमें ऐसे दीन की जरूरत नहीं। तो ये कबीला भी मुसलमान नहीं हुआ। कितने? 3 हो गए, बनु किलाब, बनु हनीफा, बनु आमिर बिन सासा, आमिर बिन सासा, ये 3 कबीले हो गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि ये जो कबीला था बनु आमिर बिन सासा, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करने के बाद ये लोग चले चले, तो रास्ते में एक बूढ़ा मिला, बहुत बूढ़ा आदमी, वो हज में नहीं आया था, इस ग्रुप में अल्लाह के नबी के साथ जो बात हुई वो नहीं था, लेकिन उस कबीले का बूढ़ा आदमी था। तो ये लोग जाकर उसे बोले हम लोग हज पर गए थे, बनु अब्दुल मुत्तलिब का एक खानदान का एक जवान हमारे पास आया जिसका ख्याल था कि वो नबी है, उसने हमको दावत दी, हमने रिजेक्ट कर दिया, माना नहीं उसकी बात को। तो उस बूढ़े ने दोनों सर से हाथ पकड़ लिया, बोला कि अरे क्या तुम लोगों ने किया है, अरे वो तो अल्लाह का नबी था। वो बूढ़ा जानता था कुछ बातें, बोला कि वो तो अल्लाह का नबी था, इसकी तलाफी करो, उसे ढूंढो, उस इस्माइल की इस्माइली की बात मान लो,
उसका दावा सच्चा है और वो अपने दावे में सच्चा है। तो इस तरह से ये कबाइल थे जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन सारी लोगों को दावत दी थी। उसके बाद हमारे पास कुछ, ये तो कबीलों की दावत है, ट्राइब जो अल्लाह के नबी ने दावत, उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंडिविजुअल कुछ लोगों को दावत दी जो बड़े बड़े माने जाते थे। इसमें से कोई रुखिया करने वाले थे, कोई शैतानों का इलाज करने वाले थे और कौम के बड़े बड़े सरदार थे, उनका जिक्र हमारे पास है। कोई शायर भी थे, उनको दावा किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। इंशाअल्लाह ये हम कल की मजलिस में सुनते हैं। हमारे पास कुछ सवाल और जवाब भी हैं, तो यहाँ भी है ऊपर भी है ना, तो ज़रा टाइम लगेगा, 15 मिनट तो इसमें लगेंगे। तो ये जो इंडिविजुअल जो दावत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है वो कल के दर्स में हम सुनते हैं। सबसे पहले मैं बात बता दूँ कि चूँकि ये सुनना सुनाना ये नहीं कि बड़ा मुश्किल हो, सीरत हम चाहते हैं कि बच्चे भी सुने सीखें और जो कुछ उनको मालूम है उन मालूमात को क्या करें, याद ताज़ा कर लें। यानी इसका मतलब नहीं कि लोगों को मालूम नहीं, मालूम है, लेकिन बातों को इज़ा तकर्रर अल-कलाम तकर्रर फिल-क़ल्ब, बात जब बार बार दोहराई जाती है तो दिल में बैठ जाती है। तो मैं ये कहूँगा कि मेरे सवाल का जो जवाब है 15 साल के अंदर के लोग देंगे इंशाल्लाह। पहले बच्चों को मौका देते हैं, कितने 15 साल के अंदर। हाँ, और भी एक अच्छा सिस्टम है बताया। तो मैं चाह रहा था कि एक आदमी से 2 सवाल करेंगे, लेकिन एक सवाल का जवाब ही आप दे सकते हैं। अगर एक मरतबा आप इनाम ले चुके हैं एक सवाल कह के, तो दूसरों को आप क्या करेंगे, मौका देंगे इंशाल्लाह। ओके, ताकि सब लोग शरीक हो सकें। तो 15 साल की उम्र आपकी है तो आप जवाब दे सकते हैं, अगर कोई नहीं दे सके तो उससे बड़ी उम्र के लोग भी दे सकते हैं। जो सवाल यहाँ होगा वही सवाल ऊपर जो लेडीज सेक्शन में है, तो वो लोग कोई भी वहाँ जो भी बड़े लोग हैं वो सवाल करके जो भी जवाब देते हैं, लेकिन 15 साल ये इसका लिहाज रखें। तो सबसे पहले हमारे साथ सवाल है शाब अबी तालिब। अबी तालिब की घाटी, थोड़ा मैं बैकग्राउंड बताता हूँ उसके बाद फिर आपसे सवाल होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान और सहाबा को लोगों ने एक बाइकॉट किया कि बहुत सारी बातें उन्होंने कही कि इनसे कोई माल बेचेंगे ना, इनसे कोई माल खरीदेंगे, इनसे कोई शादी नहीं करेगा, इनसे बिल्कुल कतई ताल्लुक कर लेगा। उसके बाद अबू तालिब अपने सारे ख़ानदान के साथ उस घाटी में जिसको शाब अबी तालिब कहते हैं वहाँ चले गए। अब हमारे साथ सवाल ये है कि ये सऊबत, ये तंगी और ये मशक्क़त की जो ज़िंदगी थी वो कितने साल रही? माशाल्लाह, अब क्या करेंगे, वो तो इस लायक यहां बिठाया जाए। अब कितने जवाब दिए, कितने लोग जवाब दिए? अच्छा, और एक सवाल एडिशनल इसके साथ, अब वो ये देना ना, अब कैसे दें? अच्छा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अबू तालिब, मक्के के लोग अबू तालिब के पास गए। जाने के बाद अबू तालिब के पास बैठे, बोले कि ऐसा करते हैं कि मोहम्मद उनकी बातें हमको बड़ी तकलीफ दे हैं, हमारे माबूदों को गालियां देते हैं, चलो ऐसा करते हैं कि हम समझौता कर लेते हैं, तो एक साल वो हमारी माबूदों की इबादत करेंगे, एक साल हम उनके खुदा की इबादत करेंगे। और ये जो मक्के के लोग चाह रहे थे कि अबू तालिब के इंतकाल से पहले कुछ समझौता हो जाए या बातें हो जाए तो हतमी फैसला हो जाए, तो वैसे वक्त में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात सारे मक्के के लोगों के सामने कही कि सारी बातें अल्लाह के नबी ने सुनकर कहा कि ठीक है, मैं एक बात बोलता हूं, अगर उस पर आप अमल कर लें तो सारा अरब आपके कदमों में होगा और आप अरब के सरदार बन जाएंगे। तो वो एक बात क्या थी? माशाल्लाह माशाल्लाह।
माशाल्लाह, वो बात कौन सी थी? ला इलाहा इल्लल्लाह। वही बात उन्होंने कहा कि अगर सारी अगर आप अगर मान लेते हैं, अगर एक बात मान लेते हैं तो क्या अरबों ने वो बात माना? नहीं माने, माशाल्लाह। तो अरबों ने वो बात नहीं माना, अरबों ने कहा कि उसी बात को लेकर तो हमारी लड़ाई है, उसी बात को लेकर तो हम लड़ रहे हैं। ठीक है, इसमें कौन कौन है आप दे दीजिए, एक कौन तो उसके बाद एक और चीज जिसके पास है, एक तीसरा सवाल भी है आप लोगों के आजमाइश के लिए। तो अबू तालिब कब मुसलमान हुए? कौन बोले पहले? कौन बोले बेटा? दोन या और कौन बोले पहले? कौन बोले पहले? इन्हों बोले अबू तालिब मुसलमान नहीं हुए। अच्छा, एक और सवाल हमारे पास है, आमुल हुजन, आमुल हुजन इसका माना क्या बेटा? ये बच्चा बोलते हैं गम का साल। अच्छा, आप भी वही जरा डिटेल बोल दें, गम का साल क्यों बोले भाई? उन्होंने इतना भेजा, उन्होंने बोला चॉकलेट उन्होंने को हमें बोले तो कैसा बोलो? हाँ, क्या गम का साल क्यों बोले? हाँ, अबू तालिब और उम्मुल मोमिनीन खतीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा का इंतकाल हुआ। चलिए आपसे ही हम और एक सवाल भी कर लेते हैं, तो ये कौन से साल हुआ? नबुवत का कितवा साल था? गम का साल नबुवत का कितवा साल था? नहीं, एक बार चॉकलेट ले तो खाते हो। अच्छा बोलो, नहीं तुम्हें बोलो, अल्लाह के नबी सल्लम आमुल हुजन ईयर ऑफ ग्रीफ ना, तो वो कौन से साल था? हाँ, कौन बोले सर बेटा? माशाल्लाह, कैसा मालूम? कौन तो फूकी कान में? अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो नबुवत का दसवां साल ये गम का साल था, नबुवत का दसवां साल ये गम का साल था। एक और चीज हमारे पास है, वही 15 साल आप लोगों से, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी उम्मुल मोमिनीन खतीजा रजी अल्लाहु अन्हा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कितने साल? मेरा सवाल ही पूरा नहीं हुआ, कितने साल बेटा? कौन बोले फर्स्ट बोल लो, उन्होंने बोला कितने बेटा? यही हम चाहते हैं, 25 साल उम्मुल मोमिनीन खतीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जिंदा रही। 25 साल बहुत बड़ी बात होती है। अच्छा बोलो, और उम्मुल मोमिनीन खतीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में अल्लाह के नबी ने क्या कहा? कोई स्पेशल चीज जो अल्लाह ताला की तरफ से उम्मुल मोमिनीन खतीजा को मिली? अरे नहीं बोलना बेटा। हाँ बोलो बोलो बेटा। हाँ, अल्लाह का सलाम आया खतीजा के लिए रजी अल्लाह अन्हा, और अल्लाह के नबी ने क्या क्या तारीफ की खतीजा की? नौज बोलना, खतीजा वो औरत है, सब ने मुझे झूठा कहा तो खतीजा ने मुझे सच्चा कहा। खतीजा वो औरत है जिससे अल्लाह ने मुझे बच्चे दिए। खतीजा वो औरत है जिसने अपना माल मुझ पर खर्च किया। औरत अपना माल, ये कैसा फैसला भी मेरे पास आया कि उनके नौशवा को उनके टवल से मुंह पोछ लेते हैं। हाँ, इस पे उन्होंने दुल्हन नाराज हो गए। इसमें क्या है, कुरान क्या बोलता है? हुन्ना लिबासुल लकुम वअन्तुम लिबासुल लहुम, तुम्हें उनके लिए ड्रेस है, उन्होंने तुम्हारे लिए ड्रेस है। ये इनका तुम्हारा ना, ना नौशो भी आरस के बीच में दोनों एक ही तो हैं। लेकिन उम्मुल मोमिनीन खतीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने अपना सारा पैसा कहां खर्च किया? दीन के लिए खर्च किया। नहीं, इतना याद रखो। ओके ठीक है, माशाल्लाह अल्लाह बरकत दे। तो एक और चीज मैं एक सवाल करूंगा, जो भी जवाब देंगे मिनिमम
तीन चीजें उसमें जवाब देना, वो एक बड़ा जवाब है, उसमें से छह बातें हैं, छह में से मिनिमम तीन पूरे बोलना, तभी वो आंसर करेक्ट रहेगा। वो करेक्ट आंसर तीन उसमें मिनिमम बोलना। सवाल हमारे पास ये था कि शुरू के जो सहाबा इकराम थे, बहुत सारे तकलीफें उनको दी गई, आग की चिताओं में जलाया गया, धूप में लिटाया गया, गरम गरम पत्थर उनके सीने पर रखे गए, अम्मार, यासिर और सुमैया उनको, और ये किया गया, बिलाल रज़ी अल्लाहु अन उनके गले में रस्सी डालकर खींचा गया, लेकिन खब्बाब बिन अर्थ उनको सताया गया, लेकिन उन्होंने सब्र किया, सब्र किया, सारी चीजों को फेस किया। तो कोई तीन आवामिल रीजन आप बताएं कि इतना सब्र करने का जो कारण था वो क्या था, मिनिमम तीन बताना। जो भी बोलना पहले हाथ उठाओ फिर बोलो, इसलिए कि सब आंसर में नहीं हुआ। कौन बोलेंगे? 15 साल बोलो, तीन तीन ये बताना। नहीं तीन तीन जिस इतन जो क्या रीजंस थे सहाबा इकराम ने सब्र किया, उसके पीछे क्या वो असरार, क्या वो रीजंस थे उनके अंदर इतने हिम्मत, इतना इस्तकलाल था, या मिनिमम दो। हाँ बोलो बेटा, मिनिमम दो। हाँ हाँ नहीं बो, सब जोर से बोलो। हाँ क्या बोले? हाँ नबी सल्लम की लीडरशिप, वही बोलना चाह रहे ना, अल्लाह के नबी सल्लम की लीडरशिप। दूसरा वो तो एक होगा, दो भी उसमें इंक्लूड हो गए, और एक बोलो इंशाल्लाह तुम्हारा जवाब सही आ सकता। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, जो पहला जो सबब है उसे मिस कर रहे हैं, जो है कुरान, कुरान है। आधा जवाब भी बोले, बहरहाल इनका जवाब ऐसे है, एक पहली पहली चीज वो मिस कर रहे हैं, तौहीद। उसमें पहली चीज क्या है? तौहीद। इन्होंने जो आंसर दिए उसमें दो बातें ये हैं, एक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लीडरशिप जो सहाबा इकराम को बहुत मदद मिलती थी, दूसरा कुरान, कुरान की छोटी छोटी आयतें नाजिल होती थी, सहाबा इकराम को भी क्या होता था, हिम्मत मिलती थी, सहाबा इकराम को क्या होती थी, हिम्मत मिलती थी। अच्छा छह चीजें उसमें हैं, और दो चीजें उसमें से ये दो छोड़ के कोई बोल सकते क्या? एक तौहीद में बोल दिया हूं, अल्लाह के नबी की लीडरशिप उन्होंने बोल दिए, कुरान भी हो गया, अभी तीन चीजें बाकी हैं, तीन चीजें बाकी। अभी इंग्लिश में भी है, आप लोग एक बार पढ़ लेंगे तो आपको याद रह जाएगा, भाई वही की नहीं आना भाई, और तीन चीजें बाकी हैं, उसमें से दो बोले तो भी इंशाल्लाह आपका आंसर सही है। ऊपर भी ये ख्याल करें, कोई अगर बोलते हैं तो छह में से तीन हमने बता दिया, और तीन है, तीन में से अगर दो भी अगर कोई बोलते हैं तो इंशाल्लाह जवाब सही है। नहीं बोल, नहीं बोले, अच्छा ठीक है मैं ही बोल देता हूं। एक बशारतें, अल्लाह की तरफ से बशारतें आती थी, इस्लाम गालिब होकर रहेगा, मुसलमान गालिब हो जाएंगे, इसी तरह आखिरत पर ईमान, सहाबा का आखिरत पर ईमान था। तीसरी चीज एहसास जिम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी एहसास जिम्मेदारी थी जिसकी वजह से सहाबा इकराम सब्र करते थे। ठीक है, उसके बाद एक और सवाल हमारे पास है, आसान सवाल, लेकिन दो सवालों के जवाब देंगे, जो भी देंगे दो सवाल उनके करेक्ट आना। उबई इब्ने खलफ कौन था और वो क्या कहता था, उसके साथ क्या पेश आया? भाई 15 साल हैंगे, बोलो। हाँ वैसा छोटा सा, आधी सारी वही सुने तो ये छोटा सा, पूरी वही सुनना, वो आधे बाजू वाले जर्रा बोले तो जर्रा सुनते। बोलो बेटा, उबई इब्ने खलफ कौन था, वो क्या बोलता था, उसके साथ क्या हुआ? क-
कौन हो गया नहीं बोले उन्होंने 15 साल उन्होंने बोले उन्होंने हाँ बोलो ठीक है। अल्लाह के नबी सल्लम को बार बार धमकी देता रहा कि मैं एक ऊंट तैयार किया हूं, उस ऊंट पर बैठकर मैं आपको कत्ल करूंगा, लेकिन अल्लाह के नबी ने कहा कि तू मुझे नहीं मैं तुझे कत्ल करूंगा। तो जंगे उहद में अल्लाह के नबी सल्लम ने नेजे से हल्की खराश यहां मारी, बैल की तरह चीखता हुआ एक मकाम पर पहुंचकर मर गया। वो कौन था? उबई इब्ने खलब। अच्छा चलिए हमें आप कितने हुआ देना पड़े, कोई बोले नहीं ना, बोले तो क्या मेरा माशाल्लाह। और एक चीज हमारे पास है, फिर हम आपको दो सवाल हम आपके साथ करते हैं कि उम्मुल खैर, लेडीज के लिए भी ये सवाल है, लेडीज में भी ये जवाब दे सकते हैं, उम्मुल खैर किसका नाम है? दो सवाल, जो भी जवाब देंगे दो सवाल के जवाब देना। अम्मी का नाम, एक का नाम ले लेना तुम्हें, जो इनाम लिए उन्होंने जवाब नहीं देना। खैर वो सवाल हम कैंसिल कर देते हैं, उन्होंने जवाब बोल देते। उन्होंने भी जवाब दिया लेकिन इन्होंने बोले बात बोले। अच्छा एक सवाल हम और आगे बढ़ते हैं। खब्बाब बिन अरत, खब्बाब बिन अरत रजी अल्लाह अन, ये कौन है? इन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या कहा? अल्लाह के नबी ने उसका क्या जवाब दिया? खब्बाब बिन अरत रजी अल्लाह अन, आप लोगों में से कोई बोल सकते हैं 15 साल? खब्बाब बिन अरत रजी अल्लाह अन, तो आप लोगों ने औरतों में भी अगर कोई जवाब दे सकते हैं तो सवाल ये कर लें। हो गया तो बेरे कैफ वाह माशाल्लाह करेक्ट, इतनी देर से कहीं बोले। तो सनाउल्लाह साहब ने कहा कि खब्बाब बिन अरत रज़ियल्लाहु अन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, अल्लाह के नबी सल्लम टेक लगाकर बैठे थे, बोले अल्लाह के नबी सहाबा कितने सताए जा रहे हैं, आप अल्लाह से दुआ कीजिए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुमसे पहले जो लोग थे वो आधे आधे उस तरह से काट आरे से काट दिए जाते थे, उन्होंने सब्र किया, उनके जिस्मों पर लोहे की कंघियां फेर दी जाती थी, गोश्त निकल जाता था, उन्होंने सब्र किया। तो लेकिन तुम जल्दी कर रहे हो, अल्लाह के नबी ने क्या कहा? आप लोग जल्दी कर रहे हैं। ठीक है, हमारे पास एक और बात है माशाल्लाह, बड़े मजे की बात। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी जवाब देंगे, जो ले चुके हैं वो जवाब नहीं देंगे, जो नहीं लिए हैं वो जवाब देंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ में एक दुआ की, उस दुआ का नाम क्या है? जो लोग लिए हैं वो नहीं देना उन्हें, जो लोग नहीं लिए हैं वो लोग। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ में एक दुआ किया, उस दुआ का नाम क्या है? हाँ बड़े लोग, दुआउल मुस्तवाफीन। उस दुआ का नाम क्या है? दुआउल मुस्तवाफीन, कमजोर लोगों की दुआ। आदमी जब कमजोर हो जाए, कमजोर का मतलब ज्यादा प्रेशर में आ जाए, कर्जों में डूब जाए, बीमारियों में आ जाए, आफतों में ये करे, तब ये दुआ कर सकता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ में वो दुआ की, उस दुआ का क्या नाम है? दुआउल मुस्तवाफीन। तो दुआ अच्छी दुआ है, आप भी याद कर लीजिए मौके पर, जरूरी कि हम कमजोर होने के बाद ही पढ़े, अभी भी पढ़ सकते हैं, अच्छी दुआ है, पढ़ सकते हैं। उसके बाद एक और चीज हमारे पास थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ताइफ के नहीं होगी भाई जनाब जी। अच्छा ठीक है, इंशाल्लाह कुछ सवाल हमारे पास हैं, बिना इनाम के हम कर लेते हैं, ये ओपन है, कोई भी जवाब दे सकते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ताइफ के सफर में कौन से सहाबी थे? ज़ैद बिन हारिथा, ज़ैद इब्न हारिथा रज़ी अल्लाहु अन्हु। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ में कितने दिन क़याम किया? 10 दिन माशाल्लाह।
तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिनों की जमात आई तो किस जगह में आई? वादी नखला में। कहाँ? वादी नखला में। याद हो, अल्लाह ताला सबको जजाय खैर दे, अल्लाह हम जो कुछ पढ़ते हैं उसे याद रखने की तौफीक दे। मैं सबका मशकूर हूँ, जो अहबाब हमारे साथ थे, जो ख़वातीन हमारे साथ थी, अल्लाह सबके इल्म व फ़ज़ल में बरकत दे, अल्लाह सबके लिए आखिरी अशरे की इबादतों को आसान फरमा दे। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।